खांसी एक ऐसी समस्या है जिसे आप समय रहते ठीक कर लें तो ठीक, नहीं तो बड़ी प्रॉब्लम का कारण बन जाती है। खांसी कई कारणों से हो सकती है, जैसे मौसम के बदलाव के कारण, सांस की नली में इन्फेक्शन के कारण, नाक में इन्फेक्शन होने पर, फेफड़ों के वीक होने के कारण, हार्ट की प्रॉब्लम होने के लक्षण, पेट में कीड़े होने पर, धूल मिट्टी या अन्य किसी चीज़ से एलर्जी होने के कारण खांसी की समस्या उत्पन्न हो जाती है। इसके अलावा जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, उन पर हर चीज़ का असर जल्दी होता है। ठंड भी जल्दी लगती है और गर्मी भी। इसलिए ऐसे लोगों को अपने अत्यधिक ध्यान रखना चाहिए। समस्या चाहे जितनी भी छोटी क्यों ना हो, उसे बढ़ने में समय नहीं लगता।